एमसी राठी तुमणी गाँ अनुगुड़ गाई बेस फार्म हाउस मैंने मेन हूँ डेयरी फार्म तापर डेयरी साथ आम जो अच्छी ये ऑर्गेनिक फार्मिंग जोटा कि 100% ऑर्गेनिक कौन प्रकार केमिकल यूज नहीं करूँ ये जहाँ भी अच्छी सब गाईर गोबर आ मूत्र से सब जो अच्छी आम कौन प्रकार केमिकल यूज करूँ यहाँ मोर उद्देश्य हूँ यहाँ को गोटे मॉडल फार्मिंग करिया मॉडल मीन्स जे गाई जो अच्छी चाषी गाई को बिकी दौरान ସେଇଟା हूँ उद्देश्य नहीं कि चलुचे चाषी गाई को कहीं बिकुची चाषी बर्तमान जो अच्छी गाईर जापारे जे तार खतमूत भी बहुत मूल्यवान तेणु खतमूत न यूज करके से केवल क्षीर पछरे धाऊँचे से लगी जो अच्छी गाई बिकी दौर तेणु मोर उद्देश्य मेन हूँ जे गाई बचब गाई साथी आम जैविक कृषि जदि जोड़ीदेवा ताहले आम चाषी केवल गाई बिकवा चाहिए ना यहाँ आमर ये हलदी लगी यहाँ आम नेपियर घास घास नेपियर अच्छी यहाँ आम हलदी लगी ये जोटा कि पूरा 100% जैविक आम कर सब यहाँ अदा अच्छी ये मेरा हमारा अमरूद का बगीचा है ये लास्ट जून में लगा हुआ है 11 महीने का ये नीचे जो हम लोग मूंग लगा दिए हैं मूंग से जो है इन गाछ को भी नाइट्रोजन बहुत बढ़िया से मिल जाएगा इसीलिए हम लोग इसमें मूंग लगाए हैं। ये अमरूद का बगीचा है हमारा अभी 100 पेड़ लगाया हुआ है और अभी नया 70 प्लांट अभी 70 पेड़ अभी ये सब अमरूद का ये मेरा थाईलैंड वेराइटी है इसको अभी 70 पेड़ का हम लोग प्लांटेशन किए हैं। खाली खतो मुतो जहाँ भी हो खतो मुतो और डीकम्पोजर L40 लखनऊ 40 वेराइटी तो इसी सॉइल के हिसाब से हम अपना क्रॉप जो पसंद करके उसको लगा रहे हैं। ये हमारा अभी जो है केवीके से मिला है हमको। ये पूसा नन्ना की वेराइटी है ये अभी 30 प्लांट हम लोग यहाँ पपीता का लगा रखे हैं। रेड लेडी पपैया लगी जी এটা 7 मास पुराना गछ। मेन उद्देश्य है कि खेत में जो है कुछ ना कुछ लगा के रखो खेत को खाली मत रखो सब समय कुछ ना कुछ लगाते इसीलिए इंटरक्रॉप देखिए यहाँ हमारा स्वीट कॉर्न भी लगा हुआ अभी हमारा स्वीट कॉर्न भी मार्केट में आ जाएगा और तरह तरह का क्रॉप लगने से ज़मीन की उर्वरकता बढ़ जाएगी। अपिकल माध्यम ये पाइजु सेट्र जो अच्छी सब अपिकल पाइजु यहाँ गिर अच्छी साहिवाल अच्छी हरियाणा अच्छी आमर ये 4टा ब्रीड आमर अच्छी जो अच्छी माने पानी आमर सब पूरा पूरा व्यवस्था अच्छी गोटे जगह में खोलीदे गोटे आम बंधा गाई नहीं यहाँ चरी जाऊँगी यहाँ कहीं नहीं देसी गाई तेणु न चरले तो जंगल भी अच्छे दुई जन लोग नहीं जाऊँगी पूरा गाई दिन सारा चरिकी आसुँगी आम गाई 50 60 70 लीटर क्षीर दूसरी आम सब मार्केट सेल कर सब घर मान सेल कर दूसरी होटल आम देनी क्षीर आम गाई कभी बीमार भी है आज पर्यंत गोटे गाई भी हमारे खराब है नष्ट है कुछ ना आम गाई बहुत स्वस्थ अच्छी गाई को केयर कर बाछुरी केयर कर 7 जन लोक काम जो अच्छी आम कीट नियंत्रण बनईकि भी दरकार पड़े कीट दरकार पड़े नहीं दरकार पड़े में कीट नियंत्रण बनईकि भी दौर जोटा यूरिन आम सदा स्टोक रखू 35टा बड़ गाई अच्छी 14टा हूँ छड़ा आ बाकी 14-15टा हूँ बाछुरी छोट बाछुरी এটা আমার গুহালর যে ধুয়াইকি পানি আসলা এটা আমার এই ট্যাঙ্ক পড়ে আসছে এই ট্যাঙ্ক রে আসিলা পরে আমি এটি তলে পাইপ লগেইকি রখিছু जोटा कि आम आमर माने एग्रीकल्चर को नहीं जाऊँ वेस्ट यहाँ हूँ आम बायोगैस प्लांट ये आम 4टा यूनिट लगी स्लेरीटा बहुत यूजफुल स्लेरीटा इतने माने बढ़िया काम करुच्ची जोटा कि माने डायरेक्ट खत कर जो अच्छी मिक्स कर दूँ अर्क दुदरा करंज लिंब से सब पत्र दे दूँ देला जो आमर यहाँ जो अच्छी कीट नियंत्रण और कंपोस्ट 2टा जाक जिन होगा तेणु आम फिल्ड में कीड़ा बहुत कम पाइबे आप जैविक खत बनाऊँ ये जो आप देखुं या भितर जो जिया छड़ाई पूरा एकदम चापत्ती भली पूरा एकदम कंपोस्ट आ ये आप बड़ बड़ जिया देखो बड़ बड़ पूरा जिया पाइबे।